हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके परिंदे भी तमाम जितने भी बर्ड्स हैं वो तमाम खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, मेरा चैनल फिंचेस कॉलोनी ब्रीडिंग, ये आप फेसबुक पे भी लिंक देख सकते हैं। फेसबुक पे भी हमारे फॉलोअर्स हैं अराउंड 2000 और इतनी मुझे उम्मीद नहीं थी कि लोग इसको इतना पसंद करते हैं। तो इसी वजह से मैंने इवन 6 मंथ्स के बाद मैंने वीडियो डाली है लास्ट वीक। तो व्यूवर्स, ये जो वीडियो है ये स्पेसिफ़िकली जो है हमारे पास जो है वो उन लोगों के लिए है जो कि लाइक कैनरीज़ का शौक़ रखते हैं, स्पेशली बोलने वाली कैनरीज़ की। अच्छा, तो फिंचेस कॉलोनी ब्रीडिंग काफ़ी ज़्यादा बहुत ज़्यादा तमाम फिंचेस को कवर करता है, ऑलमोस्ट बहुत सारी फिंचेस को। तो उनमें से मैंने सेलेक्ट कैनरीज़ की और कैनरीज़ की ब्रीडिंग मैंने उनकी आपको वीडियो नहीं डाली। अगर आप बोलेंगे तो मैं इनकी लाइफ साइकिल, इनकी ब्रीडिंग, इनके क्लचेस, इनके बारे में तमाम इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करूंगा। तो व्यूवर्स, जिस तरह से मैं आपको अभी कैनरीज़ दिखाता हूं जो हमारी ख़ुद ब्रीड हुई है, ये ब्रीड हुई है जी व्यूवर्स, ये ब्रीडिंग फ्रेश कैनरीज़ हैं जो अभी अभी बड़ी हुई हैं, ये हमारे क्लचेस में से। तो ये जो जो भी आपको मैं अभी दिखाऊंगा ये सारी, तो जो लोग बाय करना चाहते हो या फिर जिनको पसंद हो वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और व्यूवर्स, तमाम मैं उन व्यूवर्स से रिक्वेस्ट करता हूं जो कि कहते हैं कि सर आपका व्हाट्सएप नंबर क्या है, आपका व्हाट्सएप नंबर क्या है। मैं दोबारा से रिपीट करता हूं, चैनल के अबाउट्स में मेरा अपना व्हाट्सएप नंबर है। उसमें कोई छोटे से छोटा सवाल हो आपका, चाहे वो आप सिर्फ ये पूछना चाह रहे हो कि मेरी फिंचेस ब्रीड क्यों नहीं करती, चाहे वो ये पूछना चाह रहे हो कि हमारे जो फिंचेस ब्रीड करती हैं उनके बेबीज़ मर जाते हैं, तो उनका आंसर भी हम आपको देते हैं। तो व्यूवर्स, अभी बात करते हैं जो हमारे पास न्यू कैनरीज़ हैं जो कि सेल के लिए हैं। और मैं आपको क्वांटिटी कुछ ज़्यादा नहीं बता रहा, इससे ज़्यादा है हमारे पास अराउंड 2000 पेयर से भी ज़्यादा मौजूद हैं कैनरीज़ के, जिसमें तमाम कैनरीज़ मौजूद हैं। वाइट कैनरी हो, येलो कैनरी हो, चारकोल कैनरी हो, इसके अलावा हमारे पास जो है फ्रिल बैक, इसके अलावा हमारे पास जो है वो ग्रीन कैनरी है और पाइड कैनरी है। तो तमाम कैनरीज़ की वैरायटीज़ बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मौजूद हैं। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं। अब जिन सब्सक्राइबर्स को ज़रूरत हो इनकी ब्रीडिंग की इन्फॉर्मेशन के बारे में, तो फिर मैं उसके बारे में भी एक वीडियो बनाऊंगा। एक कॉलोनी से हम स्टार्ट लेंगे और फिर उसके बारे में भी स्टार्ट करेंगे। तो तमाम हैं ये हमारे पास कैनरीज़, आप देख सकते हैं व्यूअर्स, ये तमाम कैनरीज़ जो कि येलो, वाइट, ग्रीन येलो मिक्स, प्लेन बैक, फ्रिल बैक, और ये तमाम कैनरीज़ हैं लाइट येलो, डार्क येलो, तो तमाम मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसको आप जो है आराम से मतलब आप हमसे बाय कर सकते हैं। मेरे व्हाट्सएप पे आप करें, ऑल ओवर द पाकिस्तान हम कार्गो कर सकते हैं इनको आपके लिए। और इनके रेट्स भी इतने मुनासिब होंगे जितने जो मार्केट रेट्स हैं उनसे कम ही होंगे, क्योंकि हमारी अपनी ब्रीड है जी व्यूवर्स। तो अब बात करते हैं व्यूवर्स, इसके अलावा कैनरी के अलावा जो हमारे पास मौजूद है वो क्या चीज़ है। इस कैनरी तो हमारी हैं ही हैं, देखें ये आपको नज़र आ रही हैं, सारी मल्टीपल वैरायटीज़ हैं, ठीक है। ऑरेंज भी मौजूद है, वाइट भी मौजूद है, पाइड भी है, ब्लैक हमारे पास हल्की सी मिक्स भी हैं वाइट, ठीक है व्यूवर्स। तो ये आप हमें सिंपली ऑर्डर दे सकते हैं, जितने पेयर्स आपको रिक्वायर्ड हों हम कार्गो कर देंगे आपको सिंपली। और ये आप क्वालिटी देख सकते हैं, आप इन कैनरीज़ की आप क्वालिटी और इनकी आप जो है ना क्वांटिटी भी देख सकते हैं आप। ये मैं 2000 मैंने पेयर्स की बात की है, ये मैं आपको कम बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा हैं हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर आप चाहें बाय करना, जो लोग चाहते हैं कैनरीज़ पे अपना जो है वो सेटअप करना, तो हम इसके अलावा व्यूअर्स जो हमारे पास मौजूद है वो है हमारे पास दैट इज़ गोल्ड फिंच जी व्यूअर्स। ये अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये गोल्ड फिंचेस हैं
और ये भी अच्छी खासी तादाद में हमारे पास मौजूद हैं। ठीक है व्यूअर्स, जो हमारा ये सफ़र था फिंचेस कॉलोनी ब्रीडिंग का, वो अभी सिर्फ शुरू हुआ है। अभी बहुत सारी फिंचेस ऐसी हैं जिनमें हम देखेंगे भी उनको, उनकी लाइफ साइकिल भी समझेंगे और उनकी ब्रीडिंग किस तरह से होती है, उनके क्लचेस कैसे होते हैं, उनकी नेचर कैसी होती है, उनकी डाइट कैसी होती है, और इसके अलावा जो है उनके क्या सीजन्स होते हैं जिनमें वो ज़्यादा ब्रीड करती हैं। ये भी हम सब डिस्कस करेंगे इन चीज़ों को। तो व्यूअर्स, ये हमारे पास थी और ये मैं इन्फॉर्मेशन आपको देना चाह रहा था इस हवाले से, जो कि हमारे पास सेल के लिए हैं। जो लोग बाय करना चाहते हो 50 पेयर्स 100 पेयर्स हम आराम से उनको डिलीवर कर सकते हैं, ये सारे पेयर्स। ठीक है व्यूअर्स, तो और जिन जो सब्सक्राइबर्स जिनको ज़रूरत है, लाइक इनकी जो दिलचस्पी रखते हैं इनकी ब्रीडिंग इन्फॉर्मेशन के बारे में, इनकी जैसे मैंने फिंचेस के बारे में बताया था आपको, ज़ेब्रा फिंचेस की लाइफ साइकिल क्या होती है और उसकी ड्यूरेशन क्या होती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह उस पे व्यूज़ जो मैंने चेक करे कुछ दिन पहले, तो ऑलमोस्ट 1 लाख से ज़्यादा व्यूज़ हैं, जो कि मैंने अभी पिछले कुछ मंथ्स पहले डाली थी। तो इसके बारे में भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन और वीडियो दूंगा मैं। आप लोगों का प्यार और इसके अलावा आप लोगों का रिस्पांस जो मैं देखता हूँ तो मुझे बड़ी खुशी होती है। बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जिनको फिंचेस पसंद होती हैं, स्पेशली फिंचेस की बात करता हूँ मैं, पैरट्स की नहीं, फिंचेस की बात करता हूँ। चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने की चिड़िया हो, हम उसको कोशिश करेंगे जितनी हमें हमारे पास नोन है और जिनकी ब्रीडिंग हम करवा सकते हैं या जिनको हम पेट बहुत अच्छे से रख सकते हैं, हम उन सब पे डिस्कशन करेंगे। तो ये गोल्ड फिंचेस हैं, गोल्ड फिंचेस भी हमारे पास हैं, और कैनरीज़ की स्पेशल ये वीडियो मैंने बनाई है। कैनरीज़ और गोल्ड फिंचेस की जितनी क्वांटिटी किसी भी शहर कराची में कोई भी हो, कराची में या आउट ऑफ कराची, हम उसको डिलीवर करेंगे ऑल ओवर पाकिस्तान, चाहे वो कहीं भी हो। अगर आप इंटरेस्टेड हों हमसे कांटेक्ट करें, हम आपको बिल्कुल जो है उस पर रिस्पांस देंगे। लेकिन प्लीज़ वी नीड ओनली सीरियस बायर्स, जो बिल्कुल इसके साथ बिल्कुल सीरियस हों कि हम बाय करना चाह रहे हैं, हम अपना सेटअप लगाना चाह रहे हैं। इतनी बड़ी क्वांटिटी का आपको दिखाने का मकसद जो है, मैं कहना चाहूँगा उन तमाम व्यूअर से कि आप लोगों की सपोर्ट और लव ही उससे ही मैं फिंचेस को कवर कर रहा हूँ। और हमारी कोशिश होगी कि जहाँ कहीं फिंचेस मौजूद हैं जिस टाइप की हैं, हम उन सब को कवर करें, इन्फॉर्मेशन, उनकी ब्रीडिंग। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।